Hyundai 390 start 145, start on 145. Yes, the Tata is going on from 008. Hyundai ने तो अपना काम लगभग कर दिया। चार मिनट हो गए, 4 मिनट हो गए उसे, और ये 1.45 पे लगा था, अभी 2.5 मिनट हुए। सही है इसकी अपनी वाली। हाँ, बहुत फ़र्क है इसमें 450 में, इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। बहुत अच्छी स्पीड है अपनी Hyundai की। और ये 4.5 मिनट में Hyundai ने 1 मिनट 45 सेकंड से शुरू होकर 4 मिनट 30 सेकंड पर Hyundai ने अपना तोड़ दिया। और इधर टाटा ने 4 मिनट और 40 सेकंड में अपना डंपर कंप्लीट किया।